लांबा जाटान में खांसी बुखार का वायरल हुए वीडियो वाले दोनों युवक आए पॉजिटिव। मेड़ता ब्लॉक चिकित्सा क्षेत्र के लांबा जाटान गांव स्थित स्कूल में क्वारंटीन हुए मुंबई से आए परिवार द्वारा खांसी बुखार को लेकर के जांच नहीं होने के आरोप का वीडियो वायरल होने के बाद इन्हें अग्रवाल कॉलेज स्थित क्वारंटीन वार्ड में शिफ्ट किया गया, जहां कोरोना जांच के लिए सैंपल लेकर भेजे गए, जिसमें मंगलवार को 2 जनों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। मुंबई से इनके साथ चित्तौड़गढ़ का एक व्यक्ति आया, वो भी कोरोना संक्रमित मिला।